देखिए दोस्तों, ये कैमरा ख़राब हो गया है दोस्तों। दूसरा लेंस लगा के देखते हैं। देखिए दोस्तों, इसको अभी चेंज करके देखते हैं लेंस के। देखिए कैसे खोला जाता है इसे। देखिए दोस्तों, कैमरा खुल गया है लेंस। अब दूसरा चेंज करके देखते हैं। देख लीजिए सेम कैमरा में से। देखिए दोस्तों, दूसरा लेंस कैमरा में से खोल के लगा रहे हैं इसमें, देख सकते हैं।